बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं जो आपको रेसिपी सिखा रही हूँ वो है चिकन कोरमा, जिसके लिए इंग्रेडिएंट्स दरकार हैं। हाफ़ के जी चिकन, 2 दरमियानी साइज़ की प्याज जो कि मैंने स्लाइस में काट ली है, 1 टेबल स्पून सूखा धनिया, 1 टीस्पून गरम मसाला, 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। ये हम लोग सुरख मिर्च डालेंगे इसमें 1 टेबल स्पून, और ये खुरमा मसाला है जो कि मैंने 2 टेबल स्पून लिया है। नमक आप 1 टेबल स्पून या हस्बे ज़ायक़ा ले लीजिए। ऑयल लिया है हाफ़ कप, और दही लिया है हाफ़ कप। चिकन जो मैंने रखी है आधा किलो, इसमें अगर आप हाफ़ टी स्पून नमक मिला के रख देंगे तो वो अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा, उससे टेस्ट अच्छा आएगा। मैंने एक पैन लिया है, इसके अंदर हाफ़ कप जो तेल निकाला था वो हमने इसमें डाल दिए। अब ये जो स्लाइस में हमने प्याज काट के रखी थी, ये भी इसी के अंदर डाल देंगे। इसको हम फ्राई करेंगे। इसको प्याज इतनी ज़्यादा हम लोग ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करेंगे, इसको हम इतनी ब्राउन करेंगे ताकि तोड़ने का टेस्ट ख़राब ना हो, उसमें कड़वाहट ना आए। अगर आप चाहते हैं कि प्याज जो है वो अच्छी कलर की आए तो ये पकते हुए पिंच ऑफ नमक जो है वो अगर हम नमक या थोड़ी सी चीनी डाल दें तो वो अच्छी तरह कड़क भी हो जाती है प्याज, और उसका रंग भी अच्छा आता है। देखिए, आप देख रहे हैं कि अब हल्की हल्की ये गुलाबी होना शुरू हो गई प्याज। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि प्याज जो है वो कड़क हो जाए और उसका रंग भी बहुत अच्छा आएगा। ये देखिए प्याज सुनहरी होना शुरू हो चुकी है। इसको हम ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, डार्क, बस लाइट ब्राउन रहेगी तो इसको निकाल देंगे ताकि कोरमे में कड़वाहटपन ना आए और उसका कलर चेंज ना हो। ये आप देख रहे हैं, ये थोड़ा इसमें वाइटनेस है, इसको भी हम इसको गोल्डन करेंगे, क्योंकि इसको लाइट गोल्डन करेंगे, डार्क नहीं करेंगे। फ्लेम आप इसको या तो हल्का कर दीजिएगा, या अगर देख रहे हैं तेल बहुत गर्म है तो बंद करके इसको फिर घुमाइएगा। मैंने फ्लेम इसका बंद कर दिया है। अब हमारी प्याज ब्राउन हो चुकी है, अब इसको हम प्लेटर में निकाल देंगे। ये देखिए प्याज ब्राउन हो चुकी है। आप देख रहे होंगे कि प्याज लाइट ब्राउन है, ज़्यादा डार्क गोल्डन नहीं हुई है। और खौरमे में जो अहम जो इसका है कि प्याज का बहुत इम्पोर्टेंट रोल होता है। प्याज इस कलर की होनी चाहिए, अगर डार्क होगी तो खौरमे का टेस्ट ऑटोमेटिकली ख़राब हो जाएगा। इसलिए आप ख्याल रखें कि प्याज जो है वो इस कलर की हो। देखिए प्याज और दही को मैं ग्राइंड कर लूँगी। ये मैंने दही डाल दिया है जो मैंने निकाला था, हाफ कप। अब ये ग्राइंड कर दिया है, उसको एक जगह रखें। फिर अब चिकन को ऑयल में जो है अब ये चिकन जो है हम इसमें डालेंगे और इसको हिलाएंगे जब तक इसका रंग चेंज नहीं होगा। इसमें मसाले नहीं ऐड करेंगे। देख रहे हैं आप, इसको मीडियम फ्लेम पे इसको भूनेंगे। अब चिकन जो है अच्छी तरह भून गई, आप देख रहे होंगे इसका रंग चेंज हो चुका है। अब इसके अंदर हम मसाले डालेंगे। सबसे पहले इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, इसको थोड़ी देर फ्राई करेंगे ताकि अदरक लहसुन की जो उसकी स्मेल है वो ख़त्म हो जाए और उसका अरोमा अच्छा है। 4-5 सेकंड के लिए इसको भूनेंगे। फिर उसके बाद जो है इसमें हम सूरख मिर्च डालेंगे,
1 टेबल स्पून नमक डालेंगे अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। मैंने तो 1/2 टीस्पून डाला है। फिर कोरमा मसाला डालेंगे 2 टेबल स्पून। ये जीरा धनिया पाउडर और ये गरम मसाला, इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से फ्राई करते हैं। इसको हल्का सा फ्राई करेंगे, ये नहीं कि मसाला जल जाए। आप देखेंगे जब इसका रंग इस तरह रेड कलर का हो रहा है, भून रहा है अच्छी तरह, फिर इसमें हम दही ऐड कर देंगे। आप देखें ये ऑयल छोड़ दिया है चिकन में। अब इसके अंदर हम ये जो पेस्ट बनाया है वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। अब इसको 5 मिनट के लिए पकने देंगे। जब ये तेल छोड़ेगा फिर उसके बाद इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि चिकन अच्छी तरह फ्राई भी हो गई है और तेल भी इसका ऊपर आ चुका है। अब इसको 10 से 15 मिनट कुक करेंगे। उसके लिए हम इसमें 1 कप पानी डाल देंगे और इसको बंद कर देंगे। अब देखिए 15 मिनट के बाद चिकन गल भी गई है, इसका ऑयल भी ऊपर आ चुका है। अब इसमें जो है लास्ट में हम 1 टीस्पून इसमें केवड़ा डालेंगे और इसको 10 से 15 सेकंड के लिए बंद कर देंगे और इसको डिश आउट कर देंगे। अब ये बिल्कुल हमारा तैयार है खुरमा। अब इसको हम डिश आउट करते हैं। ये हमारा चिकन खुरमा तैयार है जो कि बहुत मज़ेदार है। आप इसको ट्राई करें और अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि मैं और भी ऐसी डिशेस आगे बना सकूं।